दिल्ली के तुर्कमान गेट में बुलडोजर से अतिक्रमण हटाने की यह कोई पहली घटना नहीं है। आज से करीब 50 वर्ष पुराना एक किस्सा मैं आपको सुनाना चाहता हूं। 50 साल पहले 1976 में इसी इलाके पर ऐसे ही बुलडोजर चला था। तब देश में इमरजेंसी लगी हुई थी और उस समय कोर्ट या कानून नहीं बल्कि संजय गांधी का आदेश चलता था। संजय गांधी के आदेश पर इसी तुर्कमान गेट से जामा मस्जिद तक का अतिक्रमण हटाया गया था। उस वक्त देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी, संजय गांधी उनके छोटे पुत्र थे और ऐसा कहा जाता है कि उस समय सारे फैसले असल में संजय गांधी ही लिया करते थे। अप्रैल 1976 में संजय गांधी ने एक बार पुरानी दिल्ली का दौरा किया, इसी इलाके का, और तब वो इसी जगह से यानी तुर्कमान गेट पहुंचे और वहां से उन्होंने यानी तुर्कमान गेट पर खड़े होकर जामा मस्जिद की तरफ देखा। लेकिन उन्हें जामा मस्जिद वहां से नजर नहीं आई क्योंकि तुर्कमान गेट से जामा मस्जिद के बीच बहुत सारी पुरानी इमारतें, झुग्गियां और दुकानें बन गई थी, जिससे उनका व्यू खराब हो गया। संजय गांधी ने सिर्फ इतना कहा कि मुझे तुर्कमान गेट से जामा मस्जिद साफ दिखाई देना चाहिए। संजय गांधी का यह बयान एक आदेश बन गया। और मैं आपको ये सारी बातें क्यों बता रहा हूं? इसलिए बता रहा हूं कि ये सब बातें एक राइटर हैं कैथरीन फ्रैंक। कैथरीन फ्रैंक ने अपनी एक किताब जिसका शीर्षक है इंदिरा, उसमें लिखा है। यह वर्ष 2001 में प्रकाशित हुई थी। यह किताब वर्ष 1976 में दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी के वाइस चेयरमैन जगमोहन हुआ करते थे, डीडीए के वाइस चेयरमैन जगमोहन उनके साथ थे। जगमोहन ने लगभग सलामी देते हुए संजय गांधी के इस बयान को एक आदेश मान लिया और तुर्कमान गेट से जामा मस्जिद को देखने में जो भी इमारतें बाधा बन रही थीं, उन सब को हटाए जाने का फैसला ले लिया। तब दुकानदारों, व्यापारियों और खाने पीने की चीजें बेचने वालों को अपनी दुकानें खाली करने के लिए सिर्फ 45 मिनट का नोटिस दिया गया था और जो लोग वहां पर रहते थे यानी जिनके घर थे, उन्हें इससे थोड़ा सा ज्यादा समय दिया गया। आदेश जारी कर दिया गया कि इस पूरे इलाके के हजारों लोगों को पुनर्वास के नाम पर शहर के बाहरी हिस्सों में यमुना पार कुछ खाली जमीन दे दी जाएगी। आप वहां जाकर अपना मकान बना लीजिए, लेकिन यह इलाका तुरंत खाली कीजिए। और फिर तुर्कमान गेट पर 13 अप्रैल 1976 को बुलडोजर्स के साथ तोड़फोड़ करने वाली सरकारी टीम पहुंची और उन्होंने दुकानों, पक्के मकानों और झोपड़ियों को गिराना शुरू कर दिया था। यह उस समय की बात है।